क्या आपको पता है ओवरऑल ट्रांसपोर्ट चेंज होने वाला है, हाइपरलूप्स आ रही है। हाइपरलूप्स एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसमें ट्रेन चलेंगी वैक्यूम में और कोई भी चीज की अगर फ्रिक्शन कम होती है तो उसकी स्पीड बहुत हाई होती है। तो इससे क्या होगा कि आपके लिए ट्रैवल करना बहुत ही इजी हो जाएगा। जो घंटों का काम होगा वो कुछ मिनट्स में ही आप पहुंच जाओगे। सो अभी हाइपरलूप्स के ऊपर टेस्ट चल रहे हैं और जैसे वो हो जाते हैं उसके बाद आपको बहुत ही अच्छी गुड न्यूज मिलने वाली है। सो कैसी लगी आपको इन्फॉर्मेशन आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और आप मेरे अकाउंट को फॉलो कर लीजिए ताकि ऐसी और कूल टिप्स आपको देखने को मिल जाए। थैंक यू सो मच।